मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग। तो सबसे पहले मोड ऑफ एक्शन देख लेते हैं। वो ये है कि कार्बन मोनोऑक्साइड हैज़ 250 टाइम्स मोर अफिनिटी टू बाइंड हीमोग्लोबिन देन ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के मुकाबले में कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन से 250 टाइम्स मोर अफिनिटी के साथ बाइंड करता है और उसके साथ बाइंड करके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना देता है। ठीक है, ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बॉडी के अंदर ऑक्सीजन डिलीवर नहीं कर पाता, जिसकी वजह से हाइपोक्सिया या एनोक्सिया डेवलप हो जाता है। इसके अलावा 15% जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो जो मसल प्रोटीन है मायोग्लोबिन उसके साथ भी बाइंड करती है। अब हम चलते हैं साइन एंड सिम्टम की तरफ। तो वो क्या है, वो ये है कि अभी हमने कार्बन मोनोऑक्साइड और हीमोग्लोबिन को मिला के कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाई थी। ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन चेरी रेड इन कलर होती है। ठीक है, जिसकी वजह से स्किन का और म्यूकस मेम्ब्रेन का चेरी रेड कलर हो जाता है। ठीक है, तो चेरी रेड अपीयरेंस हो जाती है स्किन की एंड म्यूकस मेम्ब्रेन की। नंबर 2, तो अभी हमने बात की जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन है ये बॉडी के अंदर ऑक्सीजन डिलीवर नहीं कर पाता। तो सबसे पहले कौन से सिम्टम डेवलप हो जाएंगे? रेस्पिरेटरी सिस्टम के साइन एंड सिम्टम डेवलप हो जाएंगे। ठीक है, नंबर 1 किस सिस्टम को इफेक्ट करेगा? रेस्पिरेटरी सिस्टम को। जब ऑक्सीजन बॉडी में डिलीवर ये नहीं कर पाएगा, ठीक है, हाइपोक्सिया डेवलप हो जाएगा, तो सबसे जो मेन सिस्टम है बॉडी का सीएनएस सिस्टम, वो इफेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड में किस सिस्टम के हमें साइन एंड सिम्टम नजर आएंगे? नंबर 1 रेस्पिरेटरी सिस्टम, नंबर 2 सीएनएस। ठीक है, फिर हम देख लेते हैं कि परसेंटेज ऑफ दी कार्बन मोनोऑक्साइड इन ब्लड और वर्सेस उसके साइन एंड सिम्टम। अगर 10 से 20% गया है कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन लेवल है 10 से 20%, ठीक है, तो इसमें रेस्पिरेशन में डिस्पनिया डेवलप हो जाएगा और सीएनएस में हेडेक डेवलप हो जाएगा। ठीक है, और कंसंट्रेशन अगर 20 से 30% हो गई है, ठीक है, तो डिस्पेनिया भी इंक्रीज हो जाएगा और हेडेक भी स्वेयर हो जाएगा। अगर उसकी कंसंट्रेशन 30 से 40% हो गई है तो सीएनएस में कन्फ्यूजन वर्टिगो हो जाएगा। ठीक है, अब सीएनएस के नीचे क्या है? आइज़ हैं, ओरल कैविटी है, आइज़ में ब्लड विजन हो जाएगी, नादिया हो जाएगा। ठीक है, तो 30 से 40% में क्या है? कन्फ्यूजन, वर्टिगो, ब्लड विजन एंड नोजिया। अब 40 से 50% कंसंट्रेशन पे देख लेते हैं, तब क्या होगा? तब हमने पिछली केस में नोजिया किया था, तो इस केस में हम वोमिटिंग कर लेते हैं। ठीक है, ओरल कैविटी में क्या हो जाएगा? वोमिटिंग। फिर हम नीचे आते जाएंगे तो अपर लिम्ब पे आ जाएंगे। अपर लिम्ब में हमें मसल मिलेंगे, तो मसल में हमें क्या हो जाएगा? मसल स्पाज्म डेवलप हो जाएगा और वीकनेस डेवलप हो जाएगी, मसल स्पाज्म एंड वीकनेस। ठीक है, फिर हम 50 से 60% देख लेते हैं। ठीक है, जब 50 से 60% कंसंट्रेशन हो जाएगी, फिर हम अपर लिम्ब से थोरैक्स पे आ जाते हैं। थोरैक्स में लंग्स एंड डायफ्राम है, तो इसमें क्या हो जाएगा? रेस्पिरेटरी फेलियर हो जाएगा, रेस्पिरेटरी पैरालिसिस हो जाएगा, चेन स्टॉक टाइप ऑफ दी ब्रीदिंग हो जाएगी। अगर कंसंट्रेशन 60 से 70% से ऊपर चली जाती है तो इसकी वजह से रेस्पिरेटरी फेलियर हो जाता है, रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो जाता है और ये कंडीशन काफ़ी फैटल होती है। ठीक है, इसके अलावा लैसिट्यूड डेवलप हो जाता है, ड्राउजीनेस डेवलप हो जाती है। ठीक है, और अहम पॉइंट इसका ये है कि इसकी जो कार्बन मोनोऑक्साइड की जो साइन एंड सिम्टम है वो इसकी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करते हैं और टाइम ऑफ एक्सपोजर पे। जो कार्बन मोनोऑक्साइड है इट इज़ कलरलेस, ऑडरलेस एंड नॉन इरिटेटिंग गैस। ठीक है, तो जब बंदा इस पर एक्सपोज होता है तो उसे पता नहीं लगता क्योंकि ये कलरलेस होती है, ऑडरलेस होती है। ठीक है, तो पहली बात यह है कि अगर बंदा कार्बन मोनोऑक्साइड की पॉइजनिंग पे एक्सपोज हो गया है उसे खतरे का पता ही नहीं लगना। खतरे का डेंजर का क्यों नहीं पता लगना? इसलिए कि हिज जजमेंट इज इम्पेयर्ड एंड हिज सेंसेस आर डल। उसकी सेंसेस डल हो गई हैं, जजमेंट इम्पेयर्ड हो गई है, उसे डेंजर का पता नहीं लग पाना। नंबर 2, लेट्स सपोज उसे डेंजर का पता लग गया है तो वो कभी भी भाग नहीं सकेगा। क्यों नहीं भाग सकेगा? ड्यू टू दी मस्कुलर वीकनेस एंड इनकोऑर्डिनेशन। मस्कुलर वीकनेस और इनकोऑर्डिनेशन की वजह से वो भाग नहीं सकेगा। नंबर 3, वो किसी को हेल्प के लिए नहीं बुला पाएगा। क्यों नहीं बुला पाएगा? क्यों? इसलिए क्योंकि ड्यू टू दी मेंटल कन्फ्यूजन एंड लेथार्जी और मेंटल कन्फ्यूजन की वजह से वो किसी को हेल्प के लिए भी नहीं बुला पाएगा। ठीक है, अब हम देख लेते हैं ट्रीटमेंट क्या है? इमीडिएट रिमूवर फ्रॉम दी सोर्स ऑफ दी एक्सपोजर। नंबर 2, क्योंकि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम आ रहे हैं तो 100% ऑक्सीजन हम उसके अंदर एडमिनिस्टर करेंगे। नंबर 3, रेस्पिरेटरी स्टेटस को और कार्डिक स्टेटस को मेंटेन करेंगे। नंबर 4, क्योंकि सीएनएस को भी इफेक्ट कर रहा था रेस्पिरेटरी सिस्टम के अलावा, तो हम उसके अंदर डायज़ेपाम या फिनोटिन भी एडमिनिस्टर कर सकते हैं। नंबर 5, जो बाकी हमारी जो सपोर्टिव मेजर्स हैं हम वो लेंगे। इसके अलावा पोस्टमार्टम अपीयरेंस क्या होगी? एक्सटर्नल फ्रॉथ आ रही होगी अराउंड द माउथ। ठीक है, नंबर 2, चेरी रेड अपीयरेंस होगी स्किन की, म्यूकस मेम्ब्रेन की। नंबर 3, ब्लिस्टर लीजन हो जाएंगे। ठीक है, जब हम अंदर जाएंगे, अंदर हम किसी सिस्टम को देखेंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम को और सीएनएस को। पल्मोनी एडिमा हो जाएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम में और सीएनएस में सेरिब्रल एडिमा हो जाएगा। इसके अलावा लंग्स और हार्ट के ऊपर पेटिका भी हमारे पास पेटिकिया भी डेवलप हो जाएंगे। इसके अलावा वाइट मैटर के अंदर भी वो हो जाएंगे।
फिर हम टेस्ट देखते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड को डिटेक्ट करने के। तो इन केस ऑफ सस्पेक्टेड पॉइजनिंग ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड हम पेशेंट ब्लड ले लेंगे, ठीक है, और उसके अंदर वाटर मिक्स करेंगे, ठीक है। दो तरह की टेस्ट हैं, टैनिक एसिड टेस्ट है, दूसरा होप सिलर टेस्ट है। सबसे पहले हम टैनिक एसिड टेस्ट करेंगे। टैनिक एसिड टेस्ट में हम पेशेंट का ब्लड लेते हैं और 4 टाइम्स इट्स वॉल्यूम ऑफ वाटर डाल देते हैं, ठीक है। ब्लड लेके, ठीक है, उसके अंदर 4 गुना पानी डाल देते हैं और 3% टैनिक एसिड का सोल्यूशन डाल देते हैं, ठीक है। 3% टैनिक एसिड का सोल्यूशन डाल देते हैं और अगर उसका पिंक वाइट प्रेसिपिटेट बन जाए, इसका मतलब है 10% कार्बन मोनोऑक्साइड इज प्रेजेंट। ये है टैनिक एसिड टेस्ट। दूसरा है होप सिलर टेस्ट, उसमें पेशेंट का ब्लड लेके 20 टाइम्स इट्स वॉल्यूम ऑफ वाटर डाल देते हैं। पेशेंट का ब्लड लेके 20 गुना उसमें पानी डाल देते हैं और 10 ड्रॉप्स ऑफ 10% कास्टिक सोडा डाल देते हैं, ठीक है। अगर हमारे पास ब्राइट रेड कलर आ जाए, इसका मतलब है कि कार्बन मोनोऑक्साइड मौजूद थी।